खाता निकाल, हिसाब किताब कर ले। बोल कहाँ से कितना? जी वाले पांडे का 1000, ऊपर से 1500 कर दे। क्या? अरे इसका खाता खत्म कर दे। और ये Run. हाँ हाँ देख, ये चपरासी सतीश के 8000 है, लेकिन इसको लेन देन की बही में नहीं, इसको रिश्वत की बही में डाल। मैंने क्या कम है? अच्छा कम देता है ये पैसा आगे चल, उंगली चला, मेरे मामले में उंगली मत कर। मतलब बकरा बकरा और साथ में गले में लटका के ले जाएगा क्या पैसा ये?